हेलो गाइस, तो जनरल अवेयरनेस इन आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन कैन आइदर बी अ डील मेकर और बी अ डील ब्रेकर। एंड व्हाई डू आई से सो? बिकॉज ऑफ इट्स हाई वेटेज इन फेज वन। 80 on 200 मार्क्स आर डेडिकेटेड टू जीए। लेट मी टेल यू, इफ यू प्रिपेयर दिस सेक्शन वेल, इट विल नॉट ओनली हेल्प यू इन गेटिंग 70+ marks, यस यू हर्ड दैट राइट, 70+ marks इन जीए सेक्शन, बट ऑल्सो डेफिनेटली इट इज गॉन हेल्प यू इन द फाइनल कट ऑफ विच इज क्यूमुलेटिव ऑफ ऑल द 4 सेक्शंस। एंड ऑब्वियसली यू विल ऑल्सो गेट टू नो हाउ दिस सेम प्रिपरेशन इज गॉन हेल्प यू इन फेज 2 ऑल्सो। सो लेट्स स्टार्ट योर वीडियो इन विच एम गॉन टेल यू द रिसोर्सेज एंड गाइड यू द गोल्डन रूल्स दैट वी हैव फ्रेम्ड फॉर यू। Guys, please do subscribe to our YouTube channel and do join our Telegram channel, which is given in the description of this video. So a lot of content is going to be available which can help you. So guys, starting with the GA section. Guys, it has 80 marks, I've already told you. So these 80 marks are actually divided into 2 sets, static GA and current GA. Now static GA is something which is not related to current affairs. Rather, it's something static. Let's say I ask you the location of an airport. So that is the static part. On the other hand, current is what? Which is happening on a day-to-day basis. So static GA has 10 to 15 marks, while current has high weightage, 60 to 65 marks. So this, out of 60 to 65 marks, let me tell you, 50 marks are gonna be useful on your phase 2 also. Your English paper, descriptive, when you write the essays, the current knowledge will help. Your ESI paper, objective, and even descriptive is gonna be a lot based on current, and few questions on finance also. ठीक है, so this is the weightage. But first I'll talk about static GA. I'll show you the topics. There is no defined topics, defined syllabus by RBI given, but we have drawn a list of the topics that are under static GA based on the analysis. We have analyzed all the papers and we got to know, अच्छा ये पूछते हैं RBI में, तो ये सारे topics हैं guys, आप देख लीजिए, national parks, wildlife sanctuaries, locations हैं airport stadium की, location of dams, archaeological heritage sites, folk dances, regional festivals, location of the thermal power plants, countries, उनका capital and currencies, headquarters of international organizations, politics के बारे में भी आता है, that politicians, उनकी constituency, seats क्या हैं, ये लेकिन करना तो बहुत मुश्किल है, आसान तो नहीं है. फिर मूवीज एंड इम्पॉर्टेंट डेज, तो ऑल दीज टॉपिक्स. अब 10 टू 15 मार्क्स यू हैव विच इज गिवन ह्योर, इट माइट बी लेस ऑल्सो, मोर होने के चांसेस आर लेस, ऑल दो 15 में से लेस हो सकता है. सो हाउ टू कवर दीज थिंग्स, सो मेनी सोर्सेज ऑन दीज. इफ यू गो एंड फाइंड आउट नेशनल पार्क, यू विल फाइंड लाइक हंड्रेड्स ऑफ नेशनल पार्क, हंड्रेड्स ऑफ PDFs अवेलेबल. ठीक है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हो जाएगा, फिर उसमें टाइगर रिजर्व आ जाएगा, ऑल दीज थिंग्स. पॉइंट इज करना कैसे है, हाउ टू गो फॉर इट. तो आई हैव अ रूल फॉर यू, यू हैव टू अंडरस्टैंड इट गाइज. इसको करना कैसे है स्टैटिक जीए के लिए, आपको अंडरस्टैंड करना होगा दैट स्टैटिक जीए इज एक्चुअली डिराइव्ड फ्रॉम योर करंट जनरल अवेयरनेस. हाउ? लेट्स से दैट रशिया एंड यूक्रेन आर इन न्यूज नाउडेज बिकॉज ऑफ द वॉर. What is the capital and currency of Russia and Ukraine? You should know. Any country that is again popping up in between is coming on. You must know the capital and currency. So this is the way when you cover your current affairs, keep an eye on the static part which is underlying the current affairs. This is the way where you can do majority of the questions on static GA without any extra effort of covering the static part. Cover your current and just cover your static if you have this knowledge and if you keep an eye on it. I'll show you a few questions so that you understand what I'm trying to say. See, this is these questions I've taken from the latest paper only of 2021. The question was about Seychelles is located in Indian Ocean near to which of the following countries. Now people were like, kya kya yaad kare, kahan kahan ki locations yaad karenge hum, but only if you have prepared your current affairs well, you could have known it. Seychelles was in news. India sends shipment of Covishield vaccines to Myanmar, Mauritius, Seychelles. इन तीनों का देख लिया होता, लाई कहाँ करता है मैप में, बहुत ईजी हो जाना था सॉल्व करना. सेकेंड क्वेश्चन वॉज अबाउट सोकार लेक, इट्स अ सॉल्ट लेक विच इज इन विच ऑफ द फॉलोइंग प्लेसेज, ऐसे बड़ा सा क्वेश्चन था. एंड देन लेट मी टेल यू, इन डिसम्बर मंथ वेन द पेपर वॉज इन March 2021, 3 months back, ये क्वेश्चन था. यहाँ से बेस लद्दाख सोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स इज एडेड टू द रामसर साइट. सो दिस इज द वे स्टैटिक जीए कैन बी डन फ्रॉम करंट इजिली. UNDP ने 17 SDGs नोटिफाई किए हैं, विच इज द SDG 5th. SDGs विजन 2030 वॉज इन न्यूज अगेन.
So all these things you have to keep in mind whenever you are reading. Keep an eye on the static part and that's it. You are done. ठीक है. तो योर 10 टू 15 मार्क्स में से मेजॉरिटी ऑफ द मार्क्स आई विल से इफ दे आर 15, 10 टू 12 मार्क्स आर सिक्योर्ड इफ यू फॉलो दिस. 10 मार्क्स का है तो 8 मार्क्स 80% आपका कवर हो जाएगा इसी से. ठीक है. नाउ टेकिंग यू टू द हायर लेवल करंट जनरल अवेयरनेस. नाउ एज आई सेड मेजरली 50 मार्क्स तो इज गॉन बी हेल्पफुल इन फेज टू ऑल्सो. सो लेट्स टॉक अबाउट पूरा मार्क्स 60-65 हाउ आर दे डिवाइडेड. There are certain sections you will obviously get to know the questions which are from each and every section. ये मिलेगा ही. Paper का यही pattern है. Banking and financial awareness approximately 20 marks का आता है. Reports and schemes approximately 15 marks का. Other current affairs which is neither report, neither scheme, neither related to banking awareness nor related to financial awareness हो जाएगा आपका other current affairs. Right? What is this other? That I'll tell you अभी. तो लेट्स टॉक अबाउट पहले फर्स्ट सेट दैट इज बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस. तो गाइस बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस में व्हाट इज इट इफ यू नो व्हाट इज गोना कम देन यू कैन ऑब्वियसली स्टडी इट. तो पहला है न्यूज बाय सेबी कमिटीज रिकमेंडेशंस आरबीआई नोटिफिकेशंस रिपोर्ट्स रिलीजेस. मेजरली फाइनेंशियल अवेयरनेस इज फ्रॉम आरबीआई नोटिफिकेशंस आरबीआई वेबसाइट ओनली. फिर मर्जर्स ऑफ द बैंक्स मोबाइल एप्लीकेशंस इनिशिएटिव्स बाय बैंक्स इफ सम माइलस्टोन अचीव्ड बाय प्राइवेट बैंक और पब्लिक बैंक. सो दीज आर द थिंग्स दैट कम अंडर फाइनेंशियल अवेयरनेस एंड बैंकिंग अवेयरनेस. ठीक है जी. You have to know that these reports, RBI reports, releases, press releases, SEBI news, committees, these are also useful for your phase 2. But my focus in, pehle aapka phase 1 clear kara de, phir phase 2 bata denge how to use this knowledge, theek hai. To reports and schemes pe aate hain, that what all is asked. So guys, report schemes mein government schemes, new and old. If it is newly released, then obviously you have to cover. If it is old and it is in news, chal raha tha, then you have to cover. International reports by the organizations like IMF, World Bank, WTO, OECD, you have to cover. National reports mein I have counted Union Budget and Eco Survey, although these are given in your syllabus separately, finance mein, lekin still, because these are released every year, we will consider them as reports. Because if paper is near the release of Union Budget Survey, then more questions are expected. Budget se bahut zyada. इको सर्वे से थोड़े कम होते जा रहे हैं क्वेश्चंस. बट एनी हाउ यू कैन नॉट लीव इट. ओके इट इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट बाय द गवर्नमेंट. रिपोर्ट्स रिलीज बाय नीति आयोग वेरियस मिनिस्ट्रीज जो डिफरेंट मिनिस्ट्रीज रिलीज करती है. लेबर ब्यूरो ने रिलीज किया, लेबर मिनिस्ट्री ने कुछ रिलीज किया, MSME ने कुछ रिलीज किया, MOSPI ने किया, इफ एनी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट. A point is that so many things are there, so many schemes are there, so many reports are there, so many schemes etc. जो indices आते हैं, pinpoint कहाँ करें, रुकना कहाँ पर है. तो रुकना है आपको syllabus तक. तो वो song है ना तुम तक मेरी हर दुश्वारी वाला. तो वो syllabus topics आपके वो तुम तक है. यहाँ पे आगे रुक जाना है आपको. If any report is not related to syllabus, leave it. आँख बंद कर लो. मैंने देखा ही नहीं. If a report is released by, let's say, a private body, Credit Suisse, I'm taking an example, and then it is related to some gender issues in India, like, you know, what is the labor workforce participation, kar lo usko, because syllabus is the tum tak wala part, let me write it here, ye hai wo aapka, private ne release kiya, public ne kiya, cover it, theek hai. So this is what you have to cover. Ab important part is timeline also that I'll tell you other current affairs pe. We are not done yet. Chalo. To ye clear hai. What all things are there. If you know what all things you need to cover. Wo fir kaise kahan se karna hai. That also I'll tell you. To other current affairs are guys. Which are not related to obviously these. Iske exclusive hain. But these are related to ESI current affairs. Theek hai. Economic social issues se related hai. And things which are exclusive. For phase 1. Exclusive phase 1 क्या होता है which is not related to phase 2 syllabus. Let me give you the example. Books and authors. Sports, winners, losers, venues, कहाँ था, हुआ था, Tokyo Olympics कहाँ हुआ था. Partnership with government, international organization, MOUs, important days का themes, science and tech, person in news, summit conferences themes, defense, cyclones, hurricanes. तो इसमें ना if something is not related to syllabus. For example, ये military exercise is not going to be related to syllabus. Summit conference है, अगर some international organization का हुआ है, it will be ESI.
करना तो आपको है ही ना, कंफ्यूज नहीं होना, बट यू शुड नो दैट इट विल बी हेल्पफुल इन माय फेज टू आल्सो. डिफेंस है तो पता होना चाहिए, फेज टू में कोई नहीं पूछने वाला इसे, लेकिन फेज वन में तो सभी करना है. सो दिस यू विल कवर. ठीक है, फेमस अवार्ड्स, नोबेल प्राइजेस, ऑस्कर अवार्ड्स, माइलस्टोन्स, गवर्नमेंट ने कुछ लॉन्च किया हो, तो ऑल दीज थिंग्स आर एक्चुअली योर अदर करंट अफेयर्स जो कि 30 मार्क्स केटर करते हैं. इस 30 में से काफ़ी सारा मार्क्स जो है आपका अराउंड 20 मार्क्स जो है फेज टू में भी काम आने वाला है. ये भी काम आने वाला था फेज टू में, ये भी आने वाला था, राइट? सो दिस इज वॉट कॉन्स्टिट्यूट्स एवरीथिंग अबाउट करंट अफेयर्स. नाउ यू नो यू हैव टू कवर ऑल दीज थिंग्स. क्वेश्चन, बिगर क्वेश्चन कहाँ से करना है मैम, ये तो बता दो. तो गाइज, फर्स्ट जब आपको पता लग जाता है दैट यू नो वॉट आई नीड टू डू, फ्रॉम वेयर बिकम्स ईजी. लिमिटेड सोर्सेज यू हैव टू फॉलो, और द पिन पॉइंटेड सोर्सेज विच आर डेफिनेटली गॉन हेल्प यू आर PIB, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो. एनीथिंग दैट इज डन बाय द गवर्नमेंट प्राइमरीली इट कम्स फ्रॉम द PIB. कुछ बैंक्स ने मर्जर किया है, कोई रिपोर्ट निकाला है नीति आयोग ने, इफ गवर्नमेंट इज रिलीजिंग सम स्कीम यहीं पर आने वाला है, कोई एजेंडा हो रहा है, MOU साइन हो रहे हैं, PIB पे आने वाला है. बट प्रॉब्लम इज यू हैव टू रेफर टू PIB डेली, एंड यू हैव टू ऑब्वियसली मेक नोट्स ऑल्सो आउट ऑफ द PIB. रीड करते रहोगे, इट विल बी वेरी डिफिकल्ट टू केटर. देन गाइज, ये पहला प्रॉब्लम और पॉइंट बता दिया. सेकेंड इज न्यूज़पेपर्स. न्यूज़पेपर्स, द हिंदू, लाइव मिंट, एनीथिंग दैट इज रिलीज रिलेटेड टू इवेंट्स टेकिंग प्लेस न्यूज़पेपर में तो आएगा ही. न्यूज़पेपर विल कैटर टू PIB ऑल्सो, इंपॉर्टेंट चीज़ें, बट एक्स्ट्रा न्यूज़ विल ऑल्सो कम. एंड स्कीम्स के लिए तो स्पेसिफिकली मिनिस्ट्री वेबसाइट्स आ देर, इतनी बड़ी बड़ी वेबसाइट सुंदर सुंदर बना रखी हैं, यू हैव टू विजिट ऑल ऑफ दैम. सो दीज आर योर सोर्सेज. नाउ वेन आई से सोर्सेज, आई मीन एवरीथिंग दैट इज आज इन द एग्जामिनेशन विल बी आइदर केटर्ड फ्रॉम PIB, एनी न्यूज़पेपर और द मिनिस्ट्री वेबसाइट, हो ही जाएगा. और द इवन द ऑर्गेनाइजेशन वेबसाइट, लेट्स से OECD हैज रिलीज्ड अ रिपोर्ट, यू गो टू OECD वेबसाइट एंड कवर द समरी ऑफ द रिपोर्ट. ठीक है, ये ऐसे रहता है करने के लिए, समरी कवर कर लो और नई न्यूज़पेपर में मिल जाए तो वो कवर कर लो. तो वन थिंग और दी अदर घूम फिर के यू विल कम टू ड्रॉप डाउन टू दीज सोर्सेज ओनली. ठीक है, अ पॉइंट इज दैट दीज आर अगेन वेरी डिफिकल्ट टू केटर. इफ आई टेल यू टू मेक नोट्स ऑन अ डेली बेसिस, आई थिंक इट विल बी डिफिकल्ट फॉर यू. मेरे लिए तो है डेली बैठ के PIB न्यूज़पेपर मिनिस्ट्री वेबसाइट्स के नोट्स बनाना, बिकॉज यू हैव अदर थिंग्स ऑल्सो टू बी कवर्ड. देन वॉट इज द आंसर गाइज? द आंसर इज करंट अफेयर्स कंपाइलेशन एंड गवर्नमेंट स्कीम्स कंपाइलेशन. वेन आई से करंट अफेयर्स कंपाइलेशन, इट इंक्लूड्स योर बैंकिंग अवेयरनेस, फाइनेंशियल अवेयरनेस, रिपोर्ट्स, इंडेसेस एक्सेट्रा, और गवर्नमेंट स्कीम्स का. अब सेकेंड क्वेश्चन यू विल टेक मी टू, मैम विच कंपाइलेशन? तो गाइज, दिस यू हैव टू सी विच कंपाइलेशन. इफ सी वॉट देर आर फ्रीली अवेलेबल सो मेनी कंपाइलेशंस. ठीक है, बैंकिंग एग्जामिनेशन के लिए है, UPSC के लिए, स्टूडेंट्स हु हैव द UPSC बैकग्राउंड दे आर हैप्पी विद दिस, इवन दोज हु डोंट दे गो टू इट. बैंकिंग एग्जामिनेशन तो सब कोई को डेली मिल जाता है, बट प्लीज कीप इन माइंड व्हेन UPSC compilation you are going through, you are missing out on a lot of other current affairs, the summits, small summits that have taken place, sports ka news, defense ka news, you are missing out. Theek hai, if you are covering banking examination wala, then you are covering out missing out a lot of important reports and their parameters. Report ka name mil jayega, but the parameters on which questions are asked, ranking, improvement areas, wo sab miss ho jayega. Point is, if you are covering UPSC, you will miss out on one end. If you go to cover banking examination, you will miss out on both the end. अब दोनों cover कर लेते हैं, ये solution है. If it is easy for you करना तो कर लो, I have no issues in that. You should be going through it daily basis पे, अच्छे से करो. But एक better चीज़ बताती हूँ. मैगजीन्स दैट आर स्पेसिफिकली फॉर योर एग्जामिनेशन, RBI ग्रेड बी के लिए है, उसको ही कर लो ना, फेज वन फेज टू दोनों में काम आएगा. फ्यू मैगजीन्स आर अवेलेबल विच आर स्पेसिफिकली फॉर दिस एग्जाम, वो करो. आवर मैगजीन इज ऑल्सो देयर विच केटर्स टू GA GA+ CSI GA+ फाइनेंस, बट दैट इज अ पार्ट ऑफ आर पेड कोर्स, ऐसे नहीं मिलने वाला आपको. सो यू हैव टू कवर दैट, राइट? RBI ग्रेड बी एग्जामिनेशन मैगजीन दैट यू हैव टू कवर, राइट? अब आपको मैगजीन पता चल गया, यू विल रेफर टू, फाइंड आउट कर लेना, अ लॉट ऑफ मैगजीन्स आर देयर. इवन इफ यू वॉन्ट टू गो थ्रू दिस, इफ यू नो के UPSC में से वॉट आई हैव मिसिंग, यू कवर फ्रॉम द अदर वेबसाइट और अदर कंपाइलेशन. इफ बैंकिंग आर कवरिंग, यू शुड नो वॉट आई एम मिसिंग आउट UPSC, उधर जाके करो, नो प्रॉब्लम इन देयर. ठीक है, बट दीज आर द सोर्सेज. नाउ आई वॉन्ट टू शेयर सम गोल्डन रूल्स विद यू माई गाइज. कुछ बच्चे ऐसे हैं जो ये सब तो पढ़ेंगे, लेकिन कुछ चीज़ें ना ध्यान में नहीं रखेंगे. अ लॉट ऑफ यू वुड बी देयर, आई वॉज ऑल्सो देयर, लेकिन उसको अब केटर कैसे करेंगे हम? पढ़ना है, पर
ये रूल्स को ध्यान में रखना, आपके लिए बनाए गए रूल्स हैं. सोर्स कवरेज, व्हेन यू आर पिकिंग अप अ सोर्स फॉलो द रूल ऑफ 1.5 व्हिच टेल्स यू वन शुड बी योर बेस सोर्स. बेस सोर्स मीन्स एनीथिंग दैट इज आस्क्ड इन दैट पर्टिकुलर इन एग्जामिनेशन फ्रॉम दैट पर्टिकुलर मैगजीन. लेट्स से यू आर कवरिंग अवर मैगजीन, यू कवर इट एंड टू एंड प्रॉपरली कि ये तो मैंने रट लिया है. Another source you should follow, that is half or 1.5 source, that will you will go through. It can be UPSC वाला, banking वाला. Even if you are going for UPSC, then cover that half source. ऐसा करके उससे क्या होगा, you are doing a lot of revision plus you are not missing out things. तो अगर UPSC और banking को 1.5 रखते हो तो 0.5 miss हो रहा है अभी भी. That I want to say. If you keep EduTabs magazine या कोई भी RBI के लिए specific magazine as base source, you are very safe, very safe. और ये 0.5 सोर्स कैन बी एनीथिंग, कोई फ्री में डेली न्यूज़ मिल रहा है, PIB का कंपाइलेशन मिल रहा है, कुछ भी मिल रहा है, वो कर लो, एडिशनल हो जाएगा वो आपका, ठीक है. सेकेंड इज योर नोट्स मेकिंग, व्हेन यू मेक नोट्स फॉलो द 1/10 गोल्डन रूल व्हिच इज इफ यू रीड 10 पेजेस राइट द नोट्स ऑन ओनली 1 पेज. यू शुड नॉट डू दैट यू हैव रेड 10 पेजेस एंड नोट्स आर ऑफ 20 पेजेस. 1/10 गोल्डन रूल हैज टू बी देयर. 100 पेजेस पढ़े 10 पेजेस के नोट्स हो, 500 पढ़े 50 पेजेस के नोट्स हो, 1000 पढ़े 100 पेजेस के नोट्स होने चाहिए, सो दैट यू कैन रिवाइज इट लेटर वेरी इजिली. शॉर्ट बुलेट पॉइंट्स में ऐसे ऐसे लिखना शुरू करो, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे, दैट्स इट. एंड रिविजन के लिए आपका क्या रूल है, रीड लेस रिवाइज मोर. Take a pledge. If I will read 10 pages, I will revise it again and again. Do not cover 50 pages and then revise only 10. Read 10 करके revise उसको ज़्यादा कर लो. This will help you. If you implement these golden rules, guys, और ये सब जो समझ में आ गया आपको, exam clear है आपका. मैं बता रही हूँ, implement कर लो इसको अच्छे से. ठीक है जी. थैंक यू गाइज, आई रियली होप यू फाउंड इट यूजफुल. कौन सा गोल्डन रूल सबसे अच्छा लगा नीचे लिख के बताना मुझे. बाय, आई विल सी यू सून, टेक केयर.